ये रहा गाइस रेड गियर का ग्रीन V2 गेमिंग कीबोर्ड। और ये अमेजोन पे काफ़ी अच्छे इसके रिव्यू, इसके लिए आपके लिए मैंने मंगाया। काफ़ी लोग कमेंट भी कर देते हैं। चलिए आज इसे अनबॉक्सिंग करेंगे, पूरा आउटपुट देखेंगे किस प्रकार से, और की देखेंगे कि किस प्रकार का है, और माउस की जो स्पीड देखेंगे, अल्टीमेट पूरा देखेंगे। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल द टेक बॉयज़ को। कुछ इस प्रकार से पैकेजिंग देखने मिलेगी आपको रेड गियर ग्रीन की। कुछ फीचर्स आपको देखने मिलेंगे यहाँ पे, आप पॉज करके पढ़ सकते हैं। कुछ इस प्रकार से देखने मिलेगा आपको रेड गियर का ग्रीन। ओके, निकालता हूँ मैं इसे, 2 मिनट साइड में करते हैं। पैकेजिंग ओवरऑल गुड है, रेड गियर ग्रीन। ऐसा लग रहा है मेटालिक, बट लेकिन प्लास्टिक बॉडी है, मेटालिक आपको नहीं देखने मिलेगा। कीज़ नॉर्मल है, कीज़ इतना खास नहीं देखने मिलेगा आपको। एक बार लाइटें ऑन करता हूँ उसके बाद ही आपको। फर्स्ट ऑफ ऑल कीबोर्ड को भी साथ ही में अनबॉक्सिंग करते हैं। कीबोर्ड की पैकेजिंग उतनी भी खास नहीं है, कॉम्बो बना के दे रहे हैं ये लोग। ये काफ़ी अच्छा लगा मुझे इनका ये। ओहो, कीबोर्ड फील एकदम मतलब अच्छा। और साइड में आपको ये भी देखने मिलता है टैब आगे और पीछे करने का, काफ़ी अच्छा लगा। ये सपोर्टिव फीचर था काफ़ी। चलिए एक बार सेटअप किया जाए, उसके बाद ही मिलते हैं आपको। कट कर दें। तो गाइस फाइनल सेटअप आपको कुछ इस प्रकार से देखने मिलेगा। रेड गियर का ये कीबोर्ड है और काफ़ी फीचर्स भी इसमें, बैक एंड में भी, और अच्छा लगा काफ़ी मुझे ये भी रेड गियर का। और उसके बाद कीबोर्ड पे आऊँगा मैं। कीबोर्ड पर लेकिन इस प्राइस पॉइंट में 1000 रुपये के प्राइस पॉइंट में काफ़ी अच्छा है। नॉर्मल की ट्रैवल आपको देखने मिलेगा, नॉर्मल है, उतना खास भी नहीं बोल सकते आप, खेल मतलब यूज़ कर सकते हैं। ये इस प्रकार से आपको देखने मिलेगा, ठीक ठाक ही है, उतना भी कुछ नहीं बोलूँगा। की ट्रैवल भी काफ़ी अच्छा है इसका, नंबर की भी काफ़ी ठीक ठाक है। काफ़ी सारे फीचर देखने मिलेंगे यहाँ पे आपको, और ओवरऑल ये काफ़ी अच्छा बोल सकता हूँ मैं। और आपको हमेशा यहाँ पे भी देखने मिलेगा विंडोज़ इन एंड आउट, क्लोज़ करने के लिए भी ऊपर नीचे लाइट, मल्टीपल लाइट मोड से आप चेंज कर सकते हैं। इस प्रकार से कुछ ये रहा रेड गियर का गेमिंग कीबोर्ड एंड माउस। ठीक ठाक बोलूँगा, प्राइस पॉइंट के हिसाब से जस्टिफाई है, आप इसके लिए जा सकते हैं। और ये सबका अमेज़ॉन का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा आपको परचेज़ के लिए। और कुछ भी दिक्कत हो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, और वहीं पे टेलीग्राम का लिंक होगा, टेलीग्राम भी ज्वाइन कीजिए। दैट्स ऑल गाइस, इफ यू लाइक दिस वीडियो प्लीज सब्सक्राइब टू आवर यूट्यूब चैनल द टेक बॉयज। रख दे।